बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसुची नुआ अपडेट बड़ सूचना जाड़े थरुची ओडिशा आहरी 2 दिन थरइब आउ सेपटे जाड़े आसुची प्रबल वर्षा कालीठू 3 दिन प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना एपटे फेब्रुआरी मध्यभागरू निया वर्षा ताती बढ़िब वृद्ध और शिशु घर बाहर मना सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आपण देखुचंती नरसिमा क्रिएशन स्पेशल तबे याकु नै कोन होछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज रो वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुचंती आपनकर सांगो साथी मानको वीडियो को शेयर करनतु जदि आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे नाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे गत 3 दिन हेबो सारा राज्य रे हाड़भंगा शीत लागि रहिछे जाड़े सारा ओडिशा थरुछे 21 शहर तापमात्रा 10 डिग्री तले रहिछे प्रबल शीत पई 5टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर जाइछे। पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ देवगढ़ केन्दुझर और अनुगुल में प्रबल ठंडा अनुभूत होउछे तेणु यही 5टी जिला सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। सेपरि कंधमाल जिलार जी उदयगिरी रे रातर सर्वनिम्न तापमात्रा 5 डिग्री तले रहिथा बेले फुलबाणी रे 5 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर जाइछे। तबे 2 डिग्री सहित कोरापुट जिलार सेमिलीगुड़ा सबुठारु ठंडा सहर भाव विवेचित होइछे। पाणीपाग विभाग कहिछि जे एपर ठंडा आहुरी 2 रु 3 दिन लागि रहिबो एपरिक रातिर तापमात्रा 3 रु 5 डिग्री ह्रास पाइबार यथेष्ट संभव रही। तबे मयूरभंजर शिमिलीपाल कोरापुटर सेमिलीगुड़ा और कंधमाल दारिंगबाड़ी तुषारपात होता सूचना मिली। गाड़ी ठारू आरंभ करी घास पर्यंत सबुठी तुषारपात होता देखा मिलूचे। प्रबल ठंडा हबार संभव रही राति घर रही परामर्श दी जाए। वृद्ध शिशु बिना कारण में बाहर को न जावाई कहुई सेपरि जरूरी नथिले सकाळु घर न बाहरिबा सहित शीत वस्त्र परिधान पई निर्देश दिया जाइछे। शीत पई जनजीवन एक रकम अस्तव्यस्त होई पड़िछे। राति 8टा परे दुकान बाजार बंद रास्ताघाट सुनसान होई पड़ुछे। तेबे आसंता 12 तारिख परे रातिर तापमात्रा रे 2 रु 3 डिग्री वृद्धि पाइबार संभावना शीतर प्रकोप ह्रास पाइब बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु कहा जाइछे। आ सेपटे राज्य को पुणी डराउछि प्रबल वर्षा। आज किछि जिल्ला रे वर्षा बाकु थिबा बेले आसंता काली एवं परदिन प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग। सतर्क रहंतु एवं सुरक्षित रहंतु। आ सेपटे दिनर तापमात्रा वृद्धि पाउथा बेले आगु आहुरी ताती बढ़िबो आकाशरु खसिबो निया वर्षा एने सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग। तबे एथिला बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं आगु नुआ अपडेट पई हम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत ओ रहिली जय जगन्नाथ।